अल्लाह का शुक्र है जेन्युइन माउंटिंग पे अगर हम ये शॉप 370 या पुरानी 30 टारगेट पे करते तो ये है कि हमें माउंटिंग वगैरह उसकी बनानी पड़ती, थोड़ी सी अल्ट्रेशन करनी पड़ती। इसमें ये है कि B8 की हम हल्की फुल्की फाउंडेशन की माउंटिंग से 4000 सीसी भी इस पर डाल सकते हैं। कराची में भी लोगों ने डाला हुआ है, इस्लामाबाद में भी डाला हुआ है, कोई नई चीज़ नहीं करी हमने। लेकिन क्या ये मॉडल बहुत कम है, यहाँ पे नायाब है। पहले आपने देखा हमने 86 टारगेट बनाई थी 4E FE सेटअप पे, वो फ्रंट चलाते हैं हमने उसके हिसाब से देखा पुराने ओल्ड मॉडल की गाड़ियाँ बहुत मजबूत है। बिल्कुल ये पुरानी गाड़ी है, ये लोहा लाड है, अभी इसको छीलना शुरू किया है हमने। ड्राइवर की सेफ्टी बस ये इतनी डली है, इसका आप ओनर देख नए मॉडल की कारों के उसमें ड्राइवर की सेफ्टी नहीं है। बाकी ये कि फुल लोहा है ये, इस पर ड्रिफ्ट मारते हैं। बाकी देखें अभी ओल्ड मॉडल हमारे लिए आसानियाँ पैदा करे, दुआ करेगा। और इसमें ड्राइवर की सेफ्टी है, पुराने मॉडल की गाड़ियों के अंदर लोहा लाड है। ड्राइवर की सेफ्टी का है नहीं भाई, नो एयर बैग डाई लाएगा रियल में। फिर भी भाई दीवारें तोड़ती के अंदर जाती है, इसको कुछ नहीं होता। बाकी ये कि रेयर व्हील है, इसकी रोटेशन तेज़ होती है, 1JZ डाला हुआ है इसमें, तो वो इसको एक अलग टॉर्क देता है। टॉर्क a force applied to a rotating object is called torque। ये फिजिक्स में पढ़ा था, उस वक्त नहीं पता था कि इतना काम का होगा, लेकिन अब बस यही है भाई, टॉर्क, एक्सेलरेशन, वेलोसिटी और ब्रेकिंग स्पीड, ब्रेकिंग टाइम, 0 to 100 कितने सेकंड में जा रही है गाड़ी, बस यही सब है। अभी फिजिक्स 9 मैट्रिक की इसी काम तक रह गई है। बाकी ज़रूरी है 9 मैट्रिक में जो बच्चे हैं वो इस पर ध्यान दें, आगे जाके आपके काम आए।